क्या आपने कभी सोचा है कि चलती ट्रेन में अगर ड्राइवर को नींद आ जाए तो ट्रेन में बैठे हजारों पैसेंजर का क्या होगा? चलिए जानते हैं। दोस्तों, हर ट्रेन में हमेशा दो ड्राइवर होते हैं, जिसमें से एक लोको पायलट दूसरा असिस्टेंट लोको पायलट होता है। ऐसे में अगर मेन लोको पायलट को नींद आ जाए तो दूसरा असिस्टेंट लोको पायलट ट्रेन की कमान को अपने हाथ में ले लेता है। लेकिन क्या होगा दोनों लोको पायलट को नींद आ जाए? बता दें, ट्रेन चलाते समय लोको पायलट को हर कुछ देर में स्पीड कम या ज्यादा करना होता है। इसके अलावा समय समय पर हॉर्न भी बजाना होता है। ऐसे में अगर ड्राइवर 1 मिनट तक कोई मूवमेंट ना करे तो ट्रेन में लगा एक डिवाइस अपने आप एक्टिव हो जाता है। इसे विजिलेंस कंट्रोल डिवाइस कहा जाता है। इस अलार्म के बजते ही ड्राइवर को 17 सेकंड के अंदर इसका रिस्पॉन्स देना होता है। अगर ड्राइवर इसका रिस्पॉन्स नहीं देता है तो 17 सेकंड के अंदर ट्रेन में खुद ब खुद ब्रेक लगने लगता है और 1 किलोमीटर के अंदर ट्रेन अपने आप रुक जाती है।